क्या आप जानते हैं कि ट्रेन में जनरल डिब्बे ट्रेन के आगे या पीछे क्यों होते हैं? दरअसल इसके कारण है, पहला प्लेटफॉर्म भीड़ के नियंत्रण करने के लिए, क्योंकि ये तो सबको पता है कि जनरल डिब्बों में कितनी भीड़ होती है और इसी भीड़ को कम करने के कारण जनरल डिब्बों को ट्रेन के आगे और पीछे दो भागों में बांट दिया जाता है। दूसरा कारण यह है कि जनरल डिब्बे में एक दूसरे से आपस में जुड़े नहीं रहते हैं, जिससे अगर जनरल डिब्बों को एसी या स्लीपर वाले डिब्बों के साथ जोड़ दिया जाए तो वह टीटी, टीसी या पेंट्री वाले को एसी या स्लीपर वाले एक से दूसरे कोच में जाने के लिए हर स्टेशन पर उतरना पड़ेगा।